गाइस आज हम बात करने वाले हैं Redmi 15A 5G के बारे में, जो कि अभी 3 अप्रैल को लॉन्च होने वाला है। इसकी कुछ पिक्स आप देख लीजिए, जल्दी इसकी पिक्स देखिए आप। इसके बाद मैं आपको तुरंत इसके ऑफर्स बता देता हूँ। कमाल के ऑफर्स इसमें आने वाले हैं। अभी 3-4 दिन बाद ये लॉन्च होने वाला है। जल्द चल जाइए और आपका ऑर्डर बुक कर लीजिए आप। ये देखिए, ये मैं सेट की पिक्स मैंने दिखा दी है आपको। अब मैं ऑफर बता देता हूँ। इसमें 12,999 रुपीज़ इसका प्राइस रखा गया है, लेकिन आपको इसमें ऑफर कुछ मिलने वाले हैं, ठीक है। तो आप देखिए, नीचे जाइएगा तो वहाँ पे आपको दिखेगा कि क्रेडिट कार्ड पर आपको इसमें 2000 ये EMI ऑफर्स हैं। मैं आपको निकाल, क्रेडिट कार्ड से अगर आप बाय करते हैं फ्लिपकार्ट एक्सेस से तो 650 रुपीज़ का ऑफ मिलने वाला है। एंड फ्लिपकार्ट SBI के क्रेडिट कार्ड से बाय करते हैं 650 रुपीज़ का ऑफ मिलने वाला है, ठीक है। EMI ऑफर्स मैं बता देता हूँ आपको। इसमें ICICI बैंक क्रेडिट कार्ड अवेलेबल है एंड फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक का, ठीक है। और इसके बाद फ्लिपकार्ट SBI, बजाज फिनसर्व, HDFC बैंक, ठीक है। एंड SBI क्रेडिट कार्ड, ये सब नो कॉस्ट EMI है। अगर आप EMI बनवाना चाहते हैं नो कॉस्ट EMI पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। एंड इसके कुछ फीचर्स वगैरह दिखा देता हूँ मैं आपको, है ना। ये 4GB रैम और 64GB रोम के साथ आने वाला है, ठीक है। 32 एम्पियर रियर कैमरा, 8 एम्पियर का फ्रंट कैमरा देखने को मिलने वाला है। थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए प्राइस रेंज के हिसाब से। 6.9 इंचेस की अडॉप्टिव रिफ्रेश रेट इन टच डिस्प्ले मिलने वाली, 6300 mAh की बैटरी मिलने वाली, जो कि मुझे लगता है कि थोड़ा कम है। 12,999 के हिसाब से ये थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए इस प्राइस रेंज में। यहाँ से इससे ज़्यादा बड़ी बैटरी देखने को हमें मिलती है दूसरे सेट्स में, ठीक है। एंड अगर बात कर लें और अगर इसमें वेट वगैरह की तो 210 ग्राम का वेट इसमें दिखा रहा है, ठीक है। और एंड्रॉयड 16 ऑपरेटिंग सिस्टम दे रहा है, जो कि बहुत बढ़िया है, क्योंकि कुछ लोग रहते हैं जो वीडियो बनाने वाले रहते हैं, उन्हें ज़रूरत पड़ती है अलग अलग ऐप्स यूज़ करने की, जो कि एंड्रॉयड 16 में बढ़िया काम करते हैं। एंड इसके बाद प्राइमरी कैमरा फीचर देख लेते हैं। HDR, पोर्ट्रेट, अल्ट्रा HD, टाइमर, वाटरमार्क, नाइट मोड, टाइम लैप्स जैसे फीचर्स उसमें देखने को मिलते हैं। LED फ्लैश के साथ ही आता है, फुल HD रिकॉर्डिंग में देता है, ठीक है ये। और इसमें जो मेमोरी और स्टोरेज का फीचर्स है, इसमें 4GB रैम और 64GB रोम के साथ ही आता है, ठीक है, इंटरनल मेमोरी। और एक्सपेंडेबल ये 2TB तक है। अगर आप इसमें मेमोरी कार्ड स्लॉट लगा देंगे तो ये 2TB तक एक्सपेंड कर सकते हैं आप, ठीक है। ये अपने हिसाब से देख लीजिए आप, ये मैंने बता दिया है आपको। 12,999 रुपीज़ इसकी कीमत रखी गई। इसमें कुछ अगर ऑफर्स आते हैं तो मैं दोबारा वीडियो बना के आपको बता दूंगा। थैंक यू।